فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم معزز مہمانان گرامی قائدین تحریک منہاج القرآن اور مکرم خواتین و حضرات, اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے اپنی توفیق خاص اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین مبارک کے تصدق سے ہمیں رمضان المبارک کی ان سعید گھڑیوں میں اپنے سینوں کو قرآن کے نور سے منور کرنے کے لیے سعادت عطا فرمائی. میں دل کی اتھا گہرائیوں سے تحریک منہاج القرآن سمبڑیال کے جملہ اراکین کو, منہاج القرآن ویمن لیگ کی بہنوں کو اور منہاج القرآن یوتھ لیگ کے نوجوانوں کو اور ان تمام احباب کو جنہوں نے کسی بھی حوالے سے ان سات روزہ دروس عرفان القرآن کی نشستوں کے انتظام و انصرام میں حصہ لیا, میں ان کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ باری تعالیٰ ان کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہمیں صحیح معنوں میں ایسی نشستوں سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. حاضرین مکرم, آج کی ہماری گفتگو کا سبجیکٹ اور عنوان انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور وہ ہے اسلام میں عورت کا مقام اور کردار. یہ ایک انتہائی کمپریہنسو سبجیکٹ ہے اور اس مختصر سے وقت میں اس موضوع کا کما حق ہو کسی طرح بھی حق ادا کرنا ممکن نہیں ہے. تاہم میری کوشش ہوگی کہ آج کی اس نشست میں اس موضوع کے حوالے سے چند ضروری گزارشات آپ کے گوش گزار کروں تاکہ ہم عورت کے مقام کو سمجھیں جو اسلام نے اسے عطا کیا ہے, اور پھر ہماری مائیں اور بہنیں جو آج تشریف رکھتی ہیں وہ اپنے مقام کو سمجھ کر پھر اسلامی سوسائٹی کے اندر اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کریں. آج اگر ہم اپنے گرد و پیش کے حالات کا جائزہ لیں تو ہر شخص میری اس بات سے اتفاق کرے گا کہ ہم نے عورت کو اتنا گرا دیا کہ عورت کو بازار کا اشتہار بنا دیا گیا. آپ چاروں طرف نظر دوڑائیں, اس وقت تک ہماری کوئی تشہیر مکمل ہی نہیں ہوتی جب تک کہ اس کے ساتھ کسی عورت کی کوئی اوریاں تصویر نہیں لگا دی جاتی. آپ بڑی بڑی ہولڈنگز کا جائزہ لے لیں, گھروں کے اندر ٹی وی اور کیبل پر چلنے والے اشتہارات کو دیکھ لیں, جہاں بھی آپ دیکھیں آج کوئی تشہیر اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ اس کے ساتھ کسی عورت کی اوریاں تصویر نہ.
और फिर आज के इस मॉडर्न और जदीद दौर में भी ऐसे लोगों की कमी नहीं है, इल्ला माशाल्लाह जो अच्छी सोच रखने वाले हैं वो हैं, उनकी भी कमी नहीं। मगर कई ऐसे जाहिल तबकात आज भी मौजूद हैं जो शायद कुछ गलत फहमियों की बिना पर औरत को इंसानियत के मकाम से भी कम तर दर्जा देने के लिए तैयार है। तो आइए आज थोड़ी देर के लिए इस बात पर गौर करते हैं और देखते हैं कि इस्लाम ने औरत को क्या मकाम अता किया है। उनवाने गुफ्तगू के तौर पर जो आयत करीमा मैंने आपके सामने तिलावत की, यह सूरह निसा कुरान पाक की चौथी सूरत है और उसकी पहली आयत करीमा मैंने तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है। इस मकाम पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, या अय्युहन नास, पूरी इंसानियत को खिताब है। और इतने कलिमात पर रुक के अगर गौर करें तो मैं आप लोगों से एक बात पूछना चाह रहा हूं। पहला, अभी जिस मौजू पर, जिस गोशे पर मैं रोशनी डाल रहा हूं वो फकत ये है कि औरत इंसान होने के एतबार से किसी हवाले से भी मर्द से कम तर नहीं है। इन कलिमात पर अगर गौर करें जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर इरशाद फरमाया, या अय्युहन नास, ए इंसानों, तो मेरा सवाल है कि जब बारी ताला ने यूं खिताब किया ए इंसानों, तो क्या इसमें सिर्फ मर्दों से खिताब है या इसमें औरतें भी शामिल हैं? तो सोचने की बात है कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने या अय्युहन नास फरमाया तो इन कलेमात के अंदर जहां अल्लाह रब्बुल से मुखातिब है वहीं उसके साथ साथ औरतों से भी खिताब किया जा रहा है। तो एक ही कलेमात के जरिए मर्दों और औरतों से खिताब करके गोया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात का ऐलान कर दिया कि इंसान होने के एतबार से औरत और मर्द में कोई फर्क नहीं। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आगे इरशाद फरमाया इसी आयत करीमा में, आए इंसानों, इत्तकू रब्बकुमुल्लज़ी खलकक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, ऐ इंसानों उस रब से डरो जिसने तुम सबको एक जान से नफ्स वाहिदा से पैदा किया। तो मर्दों और औरतों को बयक वक्त खिताब करके यह फरमाना कि तुम मर्द हो या औरत, उस रब से डरो जिसने तुम सबको एक जान से पैदा किया। तो गोया इन कलिमात के जरिए बारी ताला ने इस बात का भी ऐलान कर दिया कि कोई मर्द हो या औरत, उन सब का मादा तखलीक एक है, उनका ओरिजिन एक है, उनकी असल एक है, यहां से उनका आगाज हुआ। तो मादा तखलीक एक होने के एतबार से भी याद रखे मर्द और औरत में कोई फर्क नहीं है। फिर हाजरीन मुकर्रम अगर कुरान के दीगर मकामात पर गौर करें तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक मकाम पर इरशाद फरमाया, वाला कद करमना बनी आदम, फरमाया हमने बनी आदम को इस कायनात के अंदर तकरीम से नवाजा। तो जब बनी आदम की बात की तो इससे सिर्फ मर्द मुराद नहीं है, जहां मर्द इसमें शामिल हैं वहां इसके साथ औरतें भी शामिल हैं। तो तकरीम के एतबार से भी, अशरफुल मखलूकात होने के एतबार से भी गोया मर्द और औरत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कोई फर्क रवा नहीं रखा। फिर सूरह तीन में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम, के बेशक हमने इंसान को अहसन तकवीम बनाया, अशरफुल मखलूकात पैदा फरमाया। तो यहां भी इंसान कहकर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों का भी जिक्र किया है, औरतों का भी जिक्र किया है। गोया अहसन तकवीम होने में, अशरफुल मखलूकात होने में फिर मर्द और औरत में कोई फर्क नहीं है। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह हुजुरात के अंदर इस बात का भी ऐलान कर दिया कि याद रखो कि मेरे यहां किसी का मकाम इस वजह से ज्यादा नहीं है कि कोई मर्द है और किसी का मकाम इस वजह से कम नहीं है कोई औरत है।
फरमाया इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, फरमाया अल्लाह के नजदीक ज्यादा इज्जत वाला, बुजुर्गी वाला, शान वाला, मर्तबे वाला वो है जो तुम में से ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार है। अब तकवा में मर्द आगे बढ़ जाए वो अल्लाह के यहां ज्यादा इज्जत वाला होगा, और अगर तकवा में औरत आगे निकल जाए तो वो मर्द से भी ऊंचा मकाम हासिल कर सकती है। इस एतबार से भी गोया मर्द और औरत में कोई फर्क नहीं है। फिर हाजरीन मुकर्रम, अक्सर मकामात पर कुरान पाक का अगर मुताला करें तो बारी ताला ने जब अहकामात नाजिल फरमाए तो मर्दों और औरतों को बयक वक्त एक ही कलेमात और सीगे के अंदर सारे अहकामात दिए। नमाज की फर्जियत का जिक्र आया तो फरमाया अकीमुस सलात, एक ही कलेमात के जरिए मर्दों पर भी नमाज फर्ज कर दी, औरतों पर भी नमाज फर्ज कर दी। जकात देने की बात आई, फरमाया वातु जकात, एक ही कलेमात के जरिए जकात का हुक्म नाजिल फरमा दिया। रोजों की फर्जियत की बारी आई, बारी ताला ने मर्दों और औरतों को सिर्फ इन कलेमात से खिताब किया, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों। अब इन ईमान वालों में मर्द भी हैं, इनमें औरतें भी हैं। फरमाया कुतिबा अलैकुमुस सियाम, ए ईमान वालों मर्दों और ईमान वाली औरतों, तुम सब पर अल्लाह ने रोजे फर्ज कर दिए। तो एक ही कलेमात के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों और औरतों को मुखातिब करके गोया इस बात का ऐलान कर दिया कि इस हवाले से भी मर्द और औरत में कोई फर्क नहीं है। और याद रखें, ये जो बसा औकात हमारे जहनों के अंदर एक कंसेप्ट पाया जाता है कि शायद हम मर्द हैं तो मर्द होने की वजह से हमारा कोई मकाम ज्यादा है। कुरान पाक का मुताला करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दानगी को डिफाइन किया है कि मर्द किसे कहते हैं। मर्द यह नहीं है कि कोई मेल होकर के समझे कि मैं मर्द हूं। कुरान पाक इस तारीफ को एक्सेप्ट नहीं करता। कुरान पाक ने जो मर्दानगी की तारीफ की है, फरमाया रिजालुन ला तुलहीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, फरमाया अल्लाह की नजर में मर्द वो है जिसको दुनिया की खरीदो फरोख्त अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना करने पाए। गोया पता यह चला कि अगर कोई बजाहिर मर्द होकर अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो गया तो वो मर्द होकर भी मर्द नहीं है, और अगर कोई औरत होकर अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना होने पाई तो कुरान की शक्ल में और कुरान की नजर में वो औरत होकर भी मर्द है। कुरान मर्दानगी की तारीफ ही और कर रहा है। आज हमने अपनी सोचों के पैमाने थोड़े मुख्तलिफ बना लिए हैं। तो हाजरीन मुकर्रम, अभी तक जो पहली बात मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं वो सिर्फ ये कि इंसान होने के एतबार से मर्द और औरत में कोई फर्क नहीं है। और साथ ही यहां पर रुक कर मैं एक बड़ी अहम बात भी अर्ज कर देना चाह रहा हूं कि अभी मेरी गुफ्तगू का ये पहला हिस्सा है और ये एक रुख है जिसमें मैं सिर्फ यह बताना चाह रहा हूं कि इस्लाम ने औरत को क्या मकाम दिया, और इस्लाम ने औरत को वो ऊंचा मकाम दिया है जो आज तक दुनिया का ना कोई मजहब दे सका है ना क्यामत तक दे सकेगा। मगर ये जो पहला हिस्सा भी चल रहा है, मेरी इन बातों को सुनकर हमारे भाइयों को और मर्दों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। इंशाल्लाह कुरान पाक की सारी आयात और ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमूदात इस वक्त इस हवाले से मेरे पेशे नजर हैं। अभी तस्वीर का एक रुख है, अभी दूसरा रुख भी आने वाला, तो लिहाजा बड़े सब्र के साथ, तहम्मुल के साथ मैं तो अभी सारी बातें भी शायद ना कर पाऊं, चूंकि दामने वक्त पे भी इतनी गुंजाइश नहीं है और अभी हमारे हाजमे इतने मजबूत नहीं है कि हम सारी बातों को जब्त कर सके। मैं तो अभी चंद मुंतखब बातें आज की नशिस्त में फकत आपके गोश गुजार करूंगा ताकि उनको सुनकर हम कुछ ना कुछ समझने के काबिल हो सकें कि इस्लाम ने औरत को कितना ऊंचा मकाम और दर्जा अता किया है। इंशाल्लाह अगर आइंदा भी मुलाकात जारी रही तो फिर अगले कुछ हकायक भी आपकी खिदमत में अर्ज करता रहूंगा।
बाज लोगों के जहनों में एक गलत फहमी यह पाई जाती है और वो समझते हैं कि शायद औरत नाकिसुल अक्ल है और इस हवाले से वो औरत को मर्द से कम तर समझते हैं। याद रखें कि यह तस्वर भी गलत फहमी की बिना पर दर कर आया। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ एक फरमान की रोशनी में न जाने उसकी सनद की हकीकत क्या है और मेरे आका ने किस माहौल में किसको सामने रखते हुए यह गुफ्तगू फरमाई, उसकी बुनियाद पर सारी औरतों को नाकिसुल अकल समझना यह कोई दानाई की और समझदारी की बात नहीं है। इस हवाले से मैं चंद जरूरी बातें जो आपके गोश गुजार करना चाह रहा हूं कि कभी चश्मे तसव्वुर में लाएं, अगर औरत नाकिसुल अकल होती तो ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी अजवाजे मुताहरात से मुशावरत ना करते। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब की वजारत और मुशावरत के लिए इस कायनात इंसानी के अंदर सबसे पहले जिस इंसान का इंतखाब किया वो कोई मर्द नहीं बल्कि वो एक औरत थी। उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ये वो खुश नसीब हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे पहले अपने महबूब की मुशावरत के लिए मुंतखब किया। इस्लाम लाने की बारी आई। हम बसा औकात जब ये कहते हैं कि सबसे पहले सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ईमान लाए तो याद रखें वो मर्दों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हैं। जब मौलाए कायनात अली शेरे खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात होती है कि वो सबसे पहले ईमान लाए तो वो बच्चों में से सबसे पहले ईमान लाए। अगर इज्तिमाई तौर पर देखा जाए कि मेरे आका की दावत पर सबसे पहले किसने लब्बैक कहा तो याद रखें वो कोई मर्द नहीं बल्कि वो एक औरत थी और वो फिर खुश नसीब उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा थी। अगर औरत नाकिसुल अक्ल होती तो सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो जैसे जीरक खलीफा कभी औरतों से मुशावरत ना करते, उनको अपनी पार्लियामेंट के अजलास में कभी बैठने की इजाजत ना देते। आप उस दौर के हालात का कभी जायजा लें, उमर फारूक का दौर है, पार्लियामेंट का इजलास हो रहा है और खलीफा वक्त ने जब औरतों के हक मेहर पर हद बंदी करना चाहिए, क्योंकि कई लोग ऐसे थे जो इतना हक मेहर मुकर्रर कर लेते कि जिसकी हद कोई नहीं होती थी। जब उमर फारूक ने हद बंदी का फैसला करना चाहा, एक खातून खड़ी हो गई और अर्ज करने लगी कि अमीरुल मोमिनीन जिस महर पर अल्लाह और उसके रसूल ने कोई हद बंदी नहीं की तुम कौन होते हो उस पर हद मुकर्रर करने वाले। इस पर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु पूछने लगे कि या खातून इस पर तेरे पास दलील क्या है। उस खातून ने कुरान पाक की आयत तिलावत कर दी, कहा जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में फरमा दिया कि अगर तुम ढेरों के ढेर भी औरतों को महर के तौर पर दे चुके हो तो तुम्हें वापस लेने का कोई हक नहीं है, बस ये जवाब सुनने की देर थी। उमर फारूक ने सरे तस्लीम खम कर लिया और बड़े मजमे के अंदर फरमाने लगे कि लोगों मर्द खता खा गया और औरत सही नतीजे पर करे। तो मैं अर्ज यह कर रहा था कि दोस्ताने मुकर्रम जरा चश्मे तसव्वुर में लाएं, अगर औरत नाकिसुल अक्ल होती तो ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा को कभी आधा दीन करार ना देते। मेरे आका ने आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा को आधा दीन करार दिया। हिस्ट्री का कभी मुताला करें, यह वो खुश नसीब खातून है कि जिनके 8000 शागिर्द हुए 1535 के अंदर मुहद्दिस औरतें हुई हैं। इमाम इब्ने जौजी, इमाम इब्ने हजर अस्कलानी, इमाम मालिक और इमाम शाफई रहमतुल्लाह ताला अलैह जैसे लोग उन खवातीन के शागिर्द रहे और फिर सारी औरतों को नाकिसुल अक्ल समझने वाले कभी इस बात पर भी तो गौर करें कि सारे मर्द भी तो कभी कामिलुल अक्ल नहीं हुआ करते। उनमें से भी जरा कभी गौर करें कितने गबी जहन होते हैं। लिहाजा यह मुनासिब नहीं है कि पूरे औरतों के तबका को कोई नाकिसुल अक्ल करार दे दे। फिर बाज लोगों के जहनों में यह एक गलत फहमी भी पाई जाती है और वो समझते हैं कि शायद
तकवा और तहारत के एतबार से अल्लाह ने मर्द को एक औरत से ज्यादा मकाम दे दिया है, कोई अजर सवाब अमाल पर मिलने के एतबार से शायद मर्द को कोई ज्यादा मकाम दे दिया है, यह भी गलत फहमी है। आइए आपको सिर्फ कुरान पाक के एक या दो मकामात इस हवाले से सुनाना चाह रहा हूं। सूरह अहज़ाब कुरान पाक का 33वां सूरह है और उसकी आयत नंबर 35 का कभी मुताला करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किस ईमान अफरोज अंदाज के अंदर एक ही मकाम पर बयाकमत जहां मर्दों का जिक्र किया वहां पैरेलल हर हर पहलू के एतबार से साथ औरतों का भी जिक्र किया। जरा पूरी तवज्जो से इस मकाम को जरा समात फरमाएं। आयत नंबर 35 सूरह अहज़ाब में फरमाया इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, फरमाया बेशक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, वल मोमिनीना वल मोमिनात, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें, वल कानतीना वल कानतात, फरमाया इतात और फरमानबरदारी करने वाले मर्द और इतात करने वाली औरतें, वस्सादिकीना वस्सादिकात, सिद्क वाले मर्द और सिद्क वाली औरतें, वस्साबिरीना वस्साबिरात, फरमाया सबर करने वाले मर्द और सबर करने वाली औरतें, वल खाशेइना वल खाशियात, खशियत करने वाले मर्द और खशियत रखने वाली औरतें, वल मुतसद्दिकीना वल मुतसद्दिकात, सदका करने वाले मर्द और सदका करने वाली औरतें, वस्साइमीना वस्साइमात, फरमाया रोजा रखने वाले मर्द और रोजा रखने वाली औरतें, वल हाफिजीना फुरूजहुम वल हाफिजात, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द और शर्मगाहों की हिफाजत करने वाली औरतें, वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिरात, और कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करने वाले मर्द और जिक्र करने वाली औरतें। ये सारा बयक वक्त पैरेलल जिक्र करके बारी ताला ने आगे इकट्ठा फरमाया आदल्लाहु लहुम मगफिरतन व अजरन अजीमा, फरमाया कोई मर्द हो या औरत जो इन खूबियों का हामिल होगा अल्लाह ने उन सब के लिए मगफिरत भी तैयार की है और अजर अजीम भी तैयार कर रखा है। कभी कुरान के इस इरशाद पर गौर करें तो समझ आएगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तकवा और तहारत के एतबार से भी और अजर मिलने के एतबार से भी किसी औरत को मर्द से हरगिज पीछे नहीं रखा है। फिर कभी चश्मे तसव्वुर में लाए औरत के तकवा और तहारत की मिसाल इससे बढ़कर और क्या हो सकती है कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ये वो खुशनसीब खातून है कि मेहराब के अंदर मलाइका उनसे हम कलाम हुआ करते थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक की एक पूरी सूरत सिर्फ औरतों के उनवान से रख दी है। जहां से मैंने बात का आगाज किया सूरत का नाम ही सूरह निसा रखा, फिर कुरान पाक की एक सूरत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी एक नेक बंदी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के नाम पर रखी और सूरत का नाम ही सूरह मरियम रख दिया। यहां से अंदाजा करें औरत की तकवा और तहारत का आलम क्या है। अरे औरत के मकाम का अंदाजा करना हो तो कभी चश्मे तसव्वुर में लाए अल्लाह के नबी हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम, जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बुढ़ापे की उम्र तक औलाद नहीं दी थी, न जाने कहां कहां दुआएं करते रहे होंगे, मगर जब हजरत मरियम उनकी जेरे कफालत थी, बंद कमरा हुजरे का दरवाजा जब जाके खोलते मरियम के पास बेमौसम फल देखते, पूछते मरियम ये फल कहां से आए हैं, जवाब देती हुवा मिन इंदिल्लाह, ये सब अल्लाह की बारगाह से आए हैं। अल्लाह के नबी ज़करिया अलैहिस्सलाम जब उन्होंने मरियम के पास बेमौसम फल देखे तो वही उन कदमों पर खड़े होकर जहां मरियम के कदमों वाली जगह थी अल्लाह की बारगाह में फिर हाथ उठा दिए, कहा मौला अगर मरियम को बेमौसम फल अता कर सकता है तो तेरी इस नेक बंदी के तवस्सुल से तेरी बारगाह में दुआ करता हूं कि क्या हुआ अगर मैं बूढ़ा हो चुका हूं तो मुझे भी बुढ़ापे की उम्र में औलाद अता फरमा। अभी कदमों से हटने नहीं पाए थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुशखबरी भेजी ज़करिया जा तुम्हें मुबारक हो तेरे घर बेटा होगा उसका नाम यहया रखना। यहां से औरत के मकामों मर्तबा और तकवा और तहारत का अंदाजा करें। अरे हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये वो खुशनसीब खातून है
कि जिनकी पाक दामनी का ऐलान करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह नूर की पूरी 18 आयात नाजिल फरमाई। हजरत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए कुरान की आयत नाजिल हुई। हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सैयदाए कायनात फातिमा तुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत सुमैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत उम्मे ऐमन और उम्मे शरीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, ये वो खुश नसीब ख़वातीन हैं जिन्होंने मेरे आका ने उनकी जिंदगी में जन्नत की बशारत अदा की। औरत के मकाम और तकवा तहारत का थोड़ा अंदाजा करना हो तो कभी चश्मे तसव्वुर में लाएं, अरे उम्मे हसान, फातिमा नेशापुरी, मरियम बसरिया, हजरत राबिया बसरी और हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुन्ना, ये वो ख़वातीन हैं जिनका शुमार औलिया किबार और औलिया इज़ाम में होता है। फिर औरत के मकामों मर्तबा का अगर अंदाजा करना हो तो कभी चश्मे तसव्वुर में लाएं, अरे हजरत इब्राहिम बिन आदम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, 14 साल के अंदर हर हर कदम पर दो दो नफल अदा करते हुए अल्लाह की बारगाह में हाजिरी के लिए अल्लाह के घर की तरफ जा रहे हैं। जब 14 साल की मुसाफत तय करके वहां हाजिर हुए, चेहरा उठाकर आंखें खोली तो काबा नजर ना आया, परेशान हो गए कि मौला क्या मेरी बिनाई सलब हो गई है। जवाब मिला कि इब्राहिम तेरी बिनाई तो सलामत है, अरे तू तो 14 साल के अंदर हर हर कदम पर दो दो नफल अदा करते हुए आया है और काबा तेरी नजरों से ओझल है, मगर मेरी एक नेक बंदी राबिया बसरी सरापा इज्जत इंकिसार बनकर आ रही है और उनके आने की इस अदा का तकाजा यह है कि आज काबा खुद उसके इस्तकबाल के लिए गया हुआ है। ऐसी ऐसी खवातीन भी इसी दुनिया के अंदर हुई है। लिहाजा दोस्ता ने मुकर्रम बताना यह चाह रहा हूं कि इस तकवा और तहारत के एतबार से भी औरत किसी हवाले से भी मर्द से काम नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब वाज़ह फरमा दिया इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, फरमाया कोई मर्द हो या औरत जो तकवा में आगे बढ़ता चला जाएगा उसी का मकाम अल्लाह की नजर में बढ़ता चला जाएगा। फिर बाज लोगों को यह गलत फहमी भी लाहक होती है और वो समझते हैं कि वरासत की तकसीम के वक्त चूंकि औरत को मर्द से आधा हिस्सा मिलता है और मर्द को औरत से दो गुना हिस्सा दिया जाता है तो वो समझते हैं शायद इस हवाले से औरत का मकाम मर्द से कम है। ये भी एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। कुरान पाक के ये अल्फाज लिज़ाकारी मिस्लु हज़्ज़ल उन्सायैन के मर्द को औरत के दो हिस्सों के बराबर मिलेगा, तो वो कहते हैं कुरान में जब ये आ गया तो शायद औरत इस हवाले से मर्द से आधी है। नहीं, याद रखें यह भी समझने में गलती हुई है, इस हवाले से भी औरत का मकाम कम नहीं है। अगर हर जगह पर मर्द को सिर्फ मर्द होने की वजह से औरत से दो गुना हिस्सा मिल रहा होता तो फिर वो मकाम जहां अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐसे शख्स की विरासत की तकसीम की बात की कि जिसकी औलाद भी है, जिसकी मां और बाप भी हैं, फरमाया अगर वो फौत हो जाए तो ऐसे शख्स की जब विरासत तकसीम होगी तो उसकी मां को भी उसके जायदाद का छठा हिस्सा मिलेगा और उसके बाप को भी उसकी जायदाद का छठा हिस्सा मिलेगा। अब यहां भी मर्द और औरत में तकसीम हो रही है तो अगर मर्द को मर्द होने की वजह से डबल मिल रहा था तो यहां भी उसके बाप को उसकी मां से दो गुना मिलना चाहिए था। कुरान ने नहीं दिया। फिर कलाला, ये टेक्निकल टर्म है, इसकी वजाहत में जाने का वक्त नहीं है। बस एक शख्स जिसकी ना औलाद है ना वालिदैन है, उसका एक अख्याफी भाई और बहन है, जब उसमें विरासत तकसीम होगी तो फरमाया उसको भी उस मरने वाले के तरके का बहन को भी और भाई को भी छठा हिस्सा दिया जाएगा। यहां भाई को दो गुना हिस्सा नहीं दिया गया मगर बेटे और बेटी में तकसीम के वक्त इस्लाम ने बेटे को बेटी से दो गुना हिस्सा क्यों दिया, इसकी वजह और रीजन तलाश करने की जरूरत है। वो इसलिए नहीं दिया कि उसे मर्द होने की वजह से औरत से दो गुना दिया जा रहा है, वजह यह नहीं है। वजह यह है कि अगर इस्लाम के निजाम का मुताला करें तो इस्लाम ने किसी भी स्टेज पर औरत के कंधों पर किसी की जिम्मेदारी नहीं डाली है। इवन के खुद औरत अपनी जिम्मेदारियों की भी खुद जिम्मेदार नहीं है, बल्कि औरत जिस स्टेज पर भी हो
उसका कफील कोई ना कोई मर्द होता है। औरत अगर बेटी है तो उसकी कफालत का जिम्मेदार उसका बाप है, अगर वो बीवी बन गई तो उसकी कफालत का जिम्मेदार उसका शौहर है, अगर वो मां की शक्ल में है तो उसकी कफालत का जिम्मेदार फिर उसका बेटा होगा। औरत के कंधों पर किसी की जिम्मेदारी नहीं, जबकि मर्द ने औरत के जुमला जरूरियात को भी पूरा करना है और दीगर अपनी औलाद वालिदैन उनकी जिम्मेदारियों को भी पूरा करना है। क्योंकि तमाम तर जिम्मेदारियां मर्द के कंधों पर आ रही थी तो इस्लाम ने इस बात को मद्देनजर रखते हुए, चूंकि इंसाफ का तकाजा यही था कि जिसके कंधों पर जिम्मेदारी ज्यादा आ रही है विरासत की तकसीम के वक्त उसको हिस्सा दूसरों से ज्यादा दिया जाए, और जब वो जिम्मेदारियां खत्म हो गई, बूढ़े मां और बाप थे, किसी के कंधों पर कोई जिम्मेदारी नहीं आने वाली थी, तो ऐसे हालात में इस्लाम ने औरत को और मर्द को बराबर हिस्सा दिया है। यह बेसिक रीजन थी। हत्ता के औरत अगर खुद कमाने वाली है, जॉब करती है, खुद पैसे कमा के लाती है, तो यह होने के बावजूद भी उसकी जुमला जरूरियात का कफील उसका शौहर होगा, शौहर जिम्मेदार होगा, औरत को अपनी कमाई में से खर्च करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर औरत ऐसे हालात में खर्च करती है तो यह खर्च करना उसका एहसान है। यह अच्छी बात है मेरी इस बात को सुनकर, कहीं बहनें घर जाके ये ना आज शोहरों को कहना शुरू कर दें कि अलामा साहब ने बता दिया हम कमा के लाती हैं, हम क्यों खर्च करें। अच्छी बात नहीं है। घर का माहौल बाहमी अंडरस्टैंडिंग से चलना चाहिए। अगर औरत खर्च करेगी, अगर निजाम नहीं चलता तो ये उसका एहसान होगा और अल्लाह इस पर उसको अजर अजीम अता फरमाएगा। वरना शरीयत का मसला यही है कि औरत की जुमला जरूरियात का कफील हर हाल में उसका शौहर होगा। ये वजह थी जिस वजह से इस्लाम ने बेटे को बेटी से दो गुना हिस्सा दिया। तो इस हवाले से भी याद रखें, औरत का मकाम कोई मर्द से कम नहीं होता है। मैंने पहले भी अर्ज किया, मैं सिर्फ, चूंकि वक्त में भी इतनी गुंजाइश नहीं है, तो मैंने सिर्फ ये तीन चार एस्पेक्ट आपके सामने रखे जो बड़ी बड़ी गलत फहमियां थी, वरना बहुत सारी और बातें भी हैं, मगर मैं इस वक्त अभी उनको मुनासिब भी नहीं समझता। फिर कभी मौका मिला तो उन मौजूआत पर रोशनी डालूंगा।